दोस्तों आपने भी हाईवे पर चलते हुए इन बड़े बड़े ट्रक और ट्रेलर को तो जरूर देखा ही होगा और आपने भी ये नोटिस किया होगा कि इन ट्रक में कुछ टायर ऐसे हवा में उठे हुए। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इन्हें ऐसे एयर में लिफ्ट किए जाने के पीछे का कारण क्या है? तो आपको बता दूं कि इन टायर्स को ट्रक में एक अलग एक्सेल्स के साथ जोड़ा जाता है, जिन्हें ट्रक का ड्राइवर किसी भी समय नीचे या फिर ऊपर हवा में लिफ्ट कर सकता है। दरअसल जब भी ट्रक में सामान की लोड को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया जाता है तो ड्राइवर इन एक्स्ट्रा व्हील्स को नीचे की ओर कर देता है, जिससे उस ट्रक को ज्यादा वजन उठाने के लिए एक्स्ट्रा सपोर्ट मिल जाता है और ट्रक से लोड उतरते ही इन व्हील्स को फिर से ऊपर की ओर लिफ्ट कर दिया जाता है, जिससे पेट्रोल की खपत भी कम हो जाती है और टायर भी घिसने से बच जाते हैं।